बड़ा रेला जो है वो किसी भी जो है लम्हे यहाँ से गुजर सकता है। काफ़ी ज़्यादा पैनिक की सूरत हाल है यहाँ पर। ये जो घर हैं इनको अपनी मदद आपके तहत तोड़ा जा रहा है। पहले इलाका अपने यहाँ पर घर हैं वो छोड़ के जा रहे हैं। अपना जो साजो सामान है कोशिश की जा रही है, माल मवेशी बच्चे और जितना कुछ सामान यहाँ से उठा सकते हैं वो अपनी मदद आपके तहत महफूज मकाम पर लेके जा रहे हैं। जी, दरिया चनाब के इलाके में इस वक्त हम मौजा खिजापुर में मौजूद हैं और अड्डा बंद बोसन के पास ये जो जगह है और यहाँ पर भी मेरे कैमरामैन आपको करार हैदर दिखाएंगे तो दरिया जो है वो बह रहा है और अब ये दरिया के अंदर मुसलसल कटाव जारी है और कटाव की वजह से कई बस्तियाँ ज़ेरे आब आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं कि जो इलाका मकीन है उनको भी यहाँ पर ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कह दिया गया है कि आप अपने यहाँ पर जो इलाके हैं वो खाली कर लें और यही वजह है कि जितने भी यहाँ पर अहले इलाका हैं वो अपना जितना भी माल मवेशी हैं अपने साजो सामान है वो कोशिश कर रहे हैं कि वो जितना भी हो सके उसको नकल मकानी यहाँ से की जा रही है। अच्छा बताइएगा, पूरा सामान लेके जा रहे हैं? हाँ जी, पूरा सामान लेके जा रहे हैं। इस टाइम 2 चक्कर लगा रहे हैं, दूसरे चक्कर तीसरे चक्कर लगाएंगे। हाँ जी, टोटल सामान इधर उठा रहे हैं। आया इंतज़ामिया का बंदा आया आपके पास आके? कोई इंतज़ामिया नहीं आया, कोई इस टाइम तक कोई किसी ने पूछा ही नहीं है। ये देख सकते हैं कि जी बच्चे हैं और ये बच्चे भी साथ जा रहे हैं और माल मवेशी अपने जितने भी साजो सामान हैं वो यहाँ से लेके यहाँ से जो है वो इनखला करने की कोशिश कर रहे हैं। आप ये देख सकते हैं कि बड़ी बड़ी अपने जो घर हैं वो घर भी तोड़े जा रहे हैं। घर तोड़ने का मकसद यही है कि क्योंकि सैलाब में ये घर बह जाते होते हैं तो उसका जो मलबा है उसको भी बाद में इस्तेमाल किया जा सके। वो जो ईंटें हैं वो जो मलबा है वो सारा यहाँ से तोड़ के लेके जाया जा रहा है और मकसद यही है कि बाद में जो नुकसान होना है वो इससे ज़्यादा कहीं हो सकता है। तो इसीलिए जो है बड़े नुकसान से बचने के लिए मेरे कैमरामैन आपको करार हैदर दिखाएंगे। तो इस वक्त ये जो घर हैं इनको अपनी मदद आपके तहत तोड़ा जा रहा है और कोशिश यही है कि जितना कम से कम नुकसान हो वो जो है उसको बचाया जा सके। अहले इलाका आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर जो है वो सारे इस वक्त अपने घरों को छोड़ के जाने की कोशिश में लगे हुए हैं। कुछ बुज़ुर्ग भी मौजूद हैं, उनसे कोशिश करेंगे कि यहाँ बात करें। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, अच्छा ये घरों को क्यों तोड़ रहे हैं आप? ये घर साढ़े कटाव की वजह तो ढाण का खतरा है, उस वजह तो अस बना ये करें पे तो मलबा यानी कि सारा लेके जा रहे हैं? जे लेके जा रहे हैं। कुछ जड़ा तरदा है वो कर रहे हैं, बाकी इंतज़ामिया की तरफ से भी आप लोगों को यहाँ पर आए? एसी साहब भी हैं, वो तहसीलदार पटवारी साहब भी हैं। इस टाइम ही वो इलाके दे वधे आधे वधे ऐलान करें वधे भी तुम महफूज जगह पर हो वनो ट्रांसफ़र। काफ़ी ज़्यादा पैनिक की सूरत हाल है यहाँ पर और जैसे ही पता चला है कि एक बड़ा रेला जो है वो किसी भी जो है लम्हे यहाँ से गुजर सकता है तो अहले इलाका अपने यहाँ पर घर हैं वो छोड़ के जा रहे हैं, अपनी जो ज़मीन है उसको छोड़ के जा रहे हैं और अपना जो साजो सामान है कोशिश की जा रही है, माल मवेशी बच्चे और जितना कुछ सामान यहाँ से उठा सकते हैं वो अपनी मदद आपके तहत यहाँ पर ट्रालियों के ज़रिए उठा के महफूज मकाम पर लेके जा रहे हैं। और इस वक्त भी जो पानी का बहाव है वो काफ़ी ज़्यादा है और अभी भी जो यहाँ पर लोग हैं वो इसी ही दरिया को देख रहे हैं और बड़ी ही यहाँ पर जो है वो एक परेशानी का आलम है।